सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका फिर से द टेक इंजीनियर चैनल पे। और जैसे आप देख रहे हैं, मैंने चैनल का नाम चेंज कर दिया है। मैंने सोचा कुछ टेक्निकल चीज़ें मैं डाल रहा हूँ। तो टेक्निकल इन द सेंस कि कंप्यूटर से रिलेटेड मैं कोई चीज़ें डाल रहा हूँ। मेन वीडियोज़ मेरी मतलब मोस्टली इसी पे होती है। तो इसलिए मैंने चैनल का नाम चेंज करने का सोचा। फिर मैंने द टेक इंजीनियर नाम सोचा कि मैंने यही रखते हैं। और मेरा बैकग्राउंड भी इंजीनियर का है, तो ये भी एक पॉइंट था कि इंजीनियर इंजीनियर ही नाम क्यों नहीं रखता हूँ। सो आज मैं आपके लिए लेके आ रखा हूँ एक नई वीडियो। और इस वीडियो में हम कुछ मैकेनिकल्स कीबोर्ड्स की बात करेंगे। और बजट रेंज में भी है और हाई रेंज में भी है। और वही मैं आज आपको दिखाने जा रहा हूँ, और जो कि सारी की सारी चीज़ें हैं आपको फ्लिपकार्ट पे मिल जाएंगी। और मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। इन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं इसको। बाय करना है बाय कर सकते हैं, वो आपके ऊपर चॉइस है। बाकी जो बजट में मेरे को ज़्यादा अच्छे लगे लुक वाइज और फीचर वाइज, या जो भी आप बोल सकें, तो उन सबको मैंने अपने कलेक्शन में रखा हुआ है। तो आज वही इस वीडियो में हम दिखाने जाएंगे। सो जो हमारे पास पहला कीबोर्ड है वो है आर्ट ई स्पोर्ट्स की तरफ से KM1610। ये एक आपको RGB कीबोर्ड मिलेगा, प्लस कॉम्बो कीबोर्ड है। इसमें आपको कीबोर्ड के साथ साथ आपको माउस भी मिल रहा है। और 7 कलर बैकलाइट्स के साथ मिलेगा आपको। जो 7 रेनबो कलर्स रहेंगे, RGB लाइट रहेगी। और काफ़ी अच्छा है। वाइट कलर का है ये। और मेरे को वाइट कलर उतना ठीक नहीं लगा। अगर ब्लैक वगैरह में होता तो काफ़ी अच्छा होता। वाइट में मुझे इसलिए ठीक नहीं लगा क्योंकि हाथ लगाते लगाते पसीने होते हैं, गेम वगैरह खेलते हैं, काम करते हैं, तो पसीना होते तो स्विचेस हो गए, कीबोर्ड हो गया, वो काफ़ी गंदे हो जाते हैं। फिर वही है कि साफ़ सफाई ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। ब्लैक में होता है तो चलो भाई चल गया, कोई दिक्कत नहीं। इसमें अगर कलर कॉम्बिनेशन वगैरह कुछ और भी होते तो काफ़ी मेरे को अच्छा लगता है इसमें। बट आर्ट ई स्पोर्ट्स की तरफ से सिर्फ यही कलर मिला हुआ है। और इन फ्यूचर अगर ये लोग देते हैं तो वो मेंशन हो जाएगा। फ्लिपकार्ट में खुद ही ऑलरेडी मेंशन कर देगा, बट अभी कोई कलर नहीं है इसमें, सिर्फ वाइट कलर है। माउस भी आपको वाइट कलर का मिलेगा, कीबोर्ड भी वाइट कलर का मिलेगा। प्लस कुछ स्विचेस हैं जो कि आपको ब्लैक कलर की मिलेंगी, लाइक एंटर हो गया, एल्ट हो गया, फंक्शन की हो गया। और जो F1 फंक्शंस बटन्स हैं, वो मिल जाएंगे आपको ब्लैक कलर में। और क्वालिटीज़ वगैरह हैं, एंटी गोस्टिंग की है, तो काफ़ी सही चीज़ है। फुल गेमिंग कीबोर्ड है। और जो स्विचेस हैं वो मेम्ब्रेन के हैं। केबल ड्यूरेबिलिटी दिखा रखी है, ड्यूरेबल PVC केबल है इसमें। और जो माउस का साइज़ है, आपको लेंथ जो होती है वो आपको 11 mm की मिल जाएगी। और विड्थ है इसकी 6 mm की मिल जाएगी। बाकी इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में बता देते हैं कि जो इस आपको इसके साथ मिलेगा, जो आर्ट स्पोर्ट्स का कीबोर्ड है KM1610 LED कीबोर्ड, इसके साथ आपको मिलेगा, कीबोर्ड के साथ साथ आपको एक माउस मिलेगा, प्लस एक वारंटी कार्ड वगैरह मिलेंगे आपको इसमें। और द सेकेंड कीबोर्ड इज़ ईवोफॉक्स। ईवोफॉक्स ये आपको अराउंड 1799 रुपीज़ का मिल जाएगा। लाइक 1799, 1800 ले लीजिए, 1 रुपये कम है। बट ये मैंने इसको ऐड टू कार्ट कर रखा था, जो अभी सेल्स आ रही थी उसमें कर रखा था। बट सोल्ड आउट हो चुके थे सारे के सारे, तो मैं बाय नहीं कर पाया। और ये ईवो फॉक्स कटाना एक्स है, 10 भी बोल सकते हैं। तो 1700 रुपीज़ का है ये। और ये कीबोर्ड भी काफ़ी अच्छा है, बट एक कॉम्बो में नहीं आता है। ये आपको सिंगल कीबोर्ड मिलेगा। और ये भी RGB फुल कीबोर्ड है, 104 कीज इसमें भी मिलेंगी आपको। प्लस इसमें आपको देख सकते हैं कि वॉल्यूम और ब्राइटनेस का कंट्रोल मिल जाता है आपको। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। मतलब ये थोड़े बहुत महंगे कीबोर्ड्स वगैरह में मिलते हैं, लाइक लॉजिटेक के हो गए, फिर कॉर्सेरा के हो गए, इन सब के जो है कीबोर्ड्स वगैरह, उनमें मिलता है फीचर। और वो पता ही आपको काफ़ी महंगे होते हैं, 3-4 हज़ार के, 5 हज़ार के। तो उन सब में फीचर मिलता है। और ये आपको ईवो फॉक्स की तरफ से आपको मतलब 1700 में मिल जाता है। तो काफ़ी अच्छी चीज़ लगी कि मतलब बजट रेंज, बेसिक बेसिक बजट रेंज में, नॉट बजट रेंज में, बेसिक बजट रेंज में थोड़ा बहुत अगर आप बजट अपना बढ़ा सकते हैं तो उसमें आपको ये सब फीचर मिल जाएगी। और गेमिंग के लिए भी काफ़ी अच्छा है, कॉम्पैक्ट है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं है।
ठीक है साइज़ इसका। और तो इस कीबोर्ड में यही है। और इसमें आपको 13 प्री सेट्स इफ़ेक्ट्स मिल जाते हैं, जो कीबोर्ड्स के स्विचेस वगैरह पे जो RGB लाइट होती है वो 13 प्रीसेट्स मिलेंगे आपको। और जो गेमिंग बेसिस पे जो गेमिंग कीबोर्ड होते हैं उसमें ऐसे देखते हैं आपकी गेम्स की जो बीट होती हैं या म्यूज़िक बीट्स होती हैं उस पे लाइटनिंग चेंज होती है कीबोर्ड की, तो वो फीचर्स दी हुई हैं इसमें, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है इसमें। और जो प्रोडक्ट आपको इसमें मिल जाएगा, आपको सपोर्टेड सारे विंडोज़ के साथ, इवन मैक ओएस के साथ भी सपोर्टेड है। और पाम रेस्ट आपको इसमें मिलता नहीं है, टच पैड है नहीं। 13 प्रीसेट्स इफेक्ट्स मिल जाएंगे इसमें, काफ़ी अच्छा है। ब्लू स्विच मिलता है इसमें जिसको आप निकाल के चेंज वगैरह कर सकते हैं। और फंक्शन की मिल जाती है आपको इसको चेंज करने के लिए। लाइक फंक्शन की आप देख रहे होंगे यहाँ पे मैंने मेंशन दिखा रखा है। तो ये था ईवो फोक्स की तरफ से कटाना एक्स। और ईवो फोक्स की तरफ से एक और है कटाना X2, विच इज़ ऑल्सो 1799 रुपीज़। तो ये कीबोर्ड भी काफ़ी अच्छा है, सेम फीचर है, कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं है, बट थोड़ा बहुत इसमें कुछ चेंजेस इन्होंने किया है। तो जो स्विच वगैरह हैं इनके वो थोड़ी बहुत चेंजेस किए हैं इन्होंने, डिज़ाइंस वगैरह थोड़ा सा हल्का फुल्का बहुत। विंडो लॉक बटन मिल जाता है आपको इसमें। और जो आपकी रिप्लेसबल बटन्स होते हैं, आप अपने कीबोर्ड को कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपने हिसाब से, वो चीज़ें मिलती हैं। वो आपको ईवो फॉक्स कटाना एक्स में भी मिलती हैं चेंज करने वाला, बट इसमें भी आपको वही सब चीज़ें मिलती है। सारी चीज़ें सेम है, इतना कुछ डिफरेंस नहीं है, बट मुझे ठीक लगा ये भी प्राइस के मामले में भी। और वैसे भी अगर आप लेना चाह सकते हैं तो ले सकते हैं इसको, इसका भी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और ये भी आपका सारे OS सपोर्टेड है, चाहे विंडो 2011 XP, विंडो 7, 8, 9, 10, 11 और लिनक्स वगैरह मैक्स सभी यहाँ सपोर्टेड है। ये है कि ये जैसे वो फुल कीबोर्ड था, ये लाइक नॉर्मल मैकेनिकल कीबोर्ड है। लाइक इसमें आपको जो साइड में नंबर पैड होता है वो नहीं मिलेगा इसमें। ये आपको एक मिनिमम साइज़ रहेगा, मीडियम साइज़ रहेगा ये। और तो काफ़ी अच्छा, किसी लोगों को कॉम्पैक्ट अच्छा लगता है कॉम्पैक्ट ले सकता है। मुझे कॉम्पैक्ट काफ़ी अच्छा लगता है, तो मुझे ये चीज़ पसंद है। बट मैं भी लेने का प्लान कर रहा हूँ कि इसको लूँ, और देखते हैं कब लेता हूँ मैं इसको। और आगे बढ़ते हैं, क्रियो की तरफ से एक आता है क्रियो हाइव। RGB मैकेनिकल कीबोर्ड है। ये थोड़ा महंगा, थोड़ा क्या मतलब ज़्यादा महंगा बोल सकते हैं, 3000 के आसपास है, 2974। तो इतना कुछ फ़र्क नहीं है, 26 रुपीज़ का फ़र्क है, तो 3000 का लेके चलो आप। और ये कीबोर्ड भी आपको मतलब काफ़ी अच्छा मिल जाता है कि क्रियो की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। मतलब इसके बारे में मैंने काफ़ी सुना है कि इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और ये भी एक मीडियम साइज़ कीबोर्ड है, फुल साइज़ नहीं है। आप जैसे इसमें देख रहे हैं आप कि फुल साइज़ नहीं है, सिर्फ जो साइड के नंबर पैड होते हैं वो नहीं मिलेंगे आपको इसमें। और इसमें भी आपको मिल जाता है कंट्रोलर, एक ब्राइटनेस और RGB लाइट की ब्राइटनेस वगैरह चेंज करने, वॉल्यूम वगैरह अप डाउन करने के लिए मिल जाती हैं सारी चीज़ें। तो काफ़ी अच्छी है, काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है, महंगा है बट बिल्ड क्वालिटी काफ़ी इनकी अच्छी है, तो मुझे काफ़ी सही लगा है। मेरे बजट में तो नहीं है 3000 का मैं कीबोर्ड में, आई डोंट थिंक मैं इन्वेस्ट करूँगा इसमें 3000 रुपये। मैं ईवो फॉक्स ले सकता हूँ। और रही बात प्रोडक्ट डिटेल्स की, तो जो अगर आप इसको मंगाते हैं फ्लिपकार्ट से, तो इसमें आपको एक तो कीबोर्ड मिल जाएगा, दूसरा 1 की कैप पुलर मिल जाएगा कीज़ वगैरह चेंज करने के लिए, एक स्विच पुलर मिल जाएगा आपको, जो स्विचेस हैं इसमें बटन्स हैं वगैरह उनको चेंजेस करने के लिए। तो काफ़ी अच्छी चीज़ है, प्रीमियम लुक है। तो ये सब चीज़ें हैं, मतलब एक गेमर के लिए, एक जो कंप्यूटर के आशिक होते हैं उनके लिए काफ़ी है। मतलब उनको एक जैसे टेबल पे चाहिए होता है कि मैंने मोस्टली अपना सिस्टम पूरा RGB बनवाया हुआ है, तो ये जो कीबोर्ड है, कीबोर्ड जब RGB रहता है सेटअप काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। नाइट में अगर गेमिंग वगैरह कर रहे हैं तो काफ़ी फील आता है काम करने में। जिसको जैसी मर्जी, जिसको ज़्यादा ठीक लगता है। मुझे लाइटनिंग वाले कीबोर्ड काफ़ी अच्छे लगते हैं। अभी तो जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो जेब्रोनिक्स का ट्रांसफार्मर है, 5 साल हो चुके हैं, अभी तक कुछ इसमें प्रॉब्लम्स नहीं आई। ब्रेडेड केबल है,
तो काफ़ी अच्छा है ये कीबोर्ड भी। मैं इसको चेंज तो अभी करना नहीं चाह रहा, बट सोच रहा हूँ कि एक मिनी साइज़ वाला कीबोर्ड लूँ और इसको एक्स्ट्रा में रखूँ। तो यही है आज के वीडियो में, और भी ऐसी वीडियो आती रहेंगी, आप देखते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू।